हेलो एवरीवन, राधे राधे। वेलकम है मेरे मिनी ब्लॉग में। हम होली का त्यौहार गांव में हमारा हो ही गया था, तो हम निकलने ही वाले थे कि तब तक सोम ट्रैक्टर लेके आ गया। तो उसके ट्रैक्टर का पूजन किया हम सब ने, और पाप्या ने चुन्नू चुन्नू से पैर मामा के ट्रैक्टर पर लगाए, मामा को आशीर्वाद दिया। और इसे खुला खुला ट्रैक्टर बड़ा ही अच्छा लग रहा था, मतलब बहुत एंजॉय कर रही थी ये। और सबने पूजा वगैरह की, लड्डू खाए, और हम निकलने वाले थे कि तब तक शाम हो चुकी थी। तो पापा जी ने मना कर दिया कि शाम को काली निकलने वाली है, काली का प्रोग्राम देखकर ही हम निकलेंगे। मेरी ससुराल में काली निकलती है जो घर घर आती है सबके। और ये व्लॉग मैं आपको कल दिखाने वाली हूँ पूरा, जो मैंने वहाँ प्रोग्राम देखा। पाप्या ने बहुत एंजॉय किया।